अच्छा जी, सनी हो तो व्यू अच्छा होगा, लेकिन राइट नाउ वी आर इन क्लाउड्स। माशाल्लाह, दैट्स अ नाइस व्यू। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम सज्जनों तो मित्रों, किद्दां हो सारे जनाब। आज का व्लॉग हमें शुरू करना पड़ रहा है वॉइस ओवर से। नेक्स्ट क्लिप में आपको पता लग जाएगा कि क्यों, क्या और कब कैसे हुआ, लेकिन जैसे जैसे आप व्लॉग देखते जाएंगे ऑडियो इम्प्रूव ज़रूर हो जाएगी। हम जनाब मिलान से आज जा रहे हैं लेक कोमो की तरफ। हमारा होटल यहाँ पर था डाविंची कोड वाला नहीं, लेकिन होटल ठीक था, लेकिन हमें सर्विस कोई इतनी अच्छी नहीं लगी। वेदर आज का बहुत बहुत ज़बरदस्त है, पूरी समर की वाइब्स आ रही हैं जनाब। हमारी आउटफिट्स तो चेक कर लें, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, आज के व्लॉग में काफ़ी स्टोरियाँ होने वाली हैं, क्योंकि थोड़ा सा ट्रैवल भी इंक्लूडेड है, तो बहुत बहुत फ़न किया। थोड़ा सा व्लॉग लंबा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन देखते रहें, बहुत बहुत मज़ा आने वाला है। Thank you very much, Alberto. This is the like it's the stamp, no? Okay. You know, maybe we go there to buy one more ticket and balance. You know, just maybe वो buy भाई वो one. इधर की बात कर रहा था जिस No, but नहीं, maybe they don't. I know भाई समझ आ रही है. भाई कैमरा नहीं चेक करना, आवाज चेक करनी, मुंह में कुछ लगा। अच्छा जी, हम कैमरा टेस्टिंग करें, माइक्रोफोन टेस्टिंग कर रहे हैं। खुद मैंने अभी देखा इंट्रो में ऑडियो इतनी अच्छी नहीं है। सॉरी अबाउट दैट को। मैंने शायद रियलाइज़ किया अभी कि कल स्पा में कैमरे में थोड़ा सा पानी चला गया शायद, तो कोई मसला है। तो अगर ऑडियो अच्छी नहीं हो तो अपॉलॉजीज़। हाँ, ब्रोकन माइक्रोफोन इज़ ब्रोकन। तो एनीवे हम ट्रेन ले रहे हैं मिलान कार्दानो की। उसके बाद हम आगे लेक कोमो की ट्रेन लेंगे, और उसके आगे भी थोड़ी सी राइड है, वो हम कोशिश करेंगे हमें शायद बोट राइड चेक मिलेगी। कर रहे थे, तूने इंट्रो देना शुरू हाँ, वो क्योंकि उसकी फिर ऑडियो सही नहीं ना हुई। ये अगर इसकी बिना ठीक हुई पे नहीं, इसकी तो ठीक होगी, तो माइक्रोफोन लगाया ही नहीं। ये है, इसमें पानी क्या है? पता नहीं इसमें क्या पानी, उसमें क्या है। उसमें प्रॉब्लम है, चेक कर अभी। नहीं नहीं, ठीक है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है, पोर्ट में प्रॉब्लम है। गाइस हो की रहा है साढ़े पता नहीं वो कह रही टिकट वहाँ से लो। वो मशीन है ना, वो वहाँ से ले रहा है टिकट। वो कह रहा वहाँ से इन्हें फिर कलर ले लेंगे टिकट। ये जूम इन करके दिखाता हूँ, ये वाली ट्रेन लेंगे हम। उसके बाद ये माइक्रोफोन हम रियली गटेड यार, पता नहीं माइक्रोफोन में मसला है या कैमरे की पोर्ट में मसला है, बट एनीवे अगर थोड़ी सी बैकग्राउंड नॉइज़ हो प्लीज़ बर्दाश्त करें। ओ सारे ऐसे ही इन्हें पीछे ही तोड़ दे इसको तोड़ दे, किक मारो वो इसका बहुत ही तेज आया हुआ, अंदर भी होगा ऑलरेडी यार। गल्ला ने इतनी एडवांस तो हमारे पीए की ट्रेन ही है, जितनी एडवांस इनकी ट्रेन है। पीआई की कौन सी ट्रेन होती है भाई? पीआई प्लेन है। हाँ जी, लेक कोमो दी ट्रेन च बैठ गए ਅਸੀਂ। यार हम लाइव देखेंगे यार। तो फेस पे घूम करो, क्या? फेस दिखाओ, फेस रिकॉर्ड कर। तो मैं इतने बुरे दिन आज. रोज इसको देखते थे, रोज ये मोटिवेशन पिक्चर है, ऐसा नहीं होना. मैंने रिकॉर्डिंग तो लाया है. मैंने बोला ये अपलोड कर देना है। पता ऐसा पता भी कोई नहीं। अगर तूने अपलोड किया ब्रो, तेरा हमने चैनल ही हैक कर देना है। पता चलेगा यार, वो वीडियो लीक हो गई थी. वीडियो लीक हो गई। मेरा फोन की गुम गया था, कितने वीडियो. ताड़ा दो अंदर जाना कुछ नहीं, मेरा रहना कुछ नहीं। अच्छा जी, आ गए हैं लेक कोमो। Weather looks a little bit gloomy, but as long as it doesn't rain, we're gonna be fine, inshallah. ठंड कोई नहीं लग रही है, it's not windy either, so yeah, so far so good. So let's go to our hotel and check in.
अच्छा जी यार व्यूज़ तो माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त आ रहे हैं। सही हो जाना काम। ठीक है यहाँ पे रख दे। We gonna have a ride from here to the hotel for about an hour. Yeah, I don't know if it's gonna be a bus or a boat. We'll find out in a minute. अच्छा गाइस क्या प्लान है अभी? अच्छा जुनेद कह रहा था कि हम ट्राई करते हैं कि अभी बोट मिल जाए। अगर बोट नहीं मिलती ना तो यहीं पे हम थोड़ा सा कोई चक्कर मार लेते हैं ताकि जब तक अगर बारिश ना हो तो हम थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लेना। पाकिस्तान की कोई लेक देखी है? नहीं झील सैफुल मुलूक तो गया ना 10 साल से नेक्स्ट लाओ। I'm gonna get off Captain Beer और इसके पास से अभी हम कहाँ पे है वरेना में अभी हम ये है ना फ्रेंड और कोमो में है। भाई बता रहे आप शुक्र है बेल्जियम में पहुंच गया। कितने है ना बेल्जियम में जा दो। अब अच्छा हम यहाँ पे कोमो में है। हमने जाना है बलाजियो और यहाँ पे हम दूसरी तरफ जाना है। ये क्या Captain Beer यहाँ पे ओके हमारा होटल यहीं पे आपसे But ये अली बताएगा इसको क्या बोलते हैं? हैं इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं? कि ये इटालियन एक्सपर्ट है ना? कितना अबिया कितना अबिया झटका देता है। ये हैं? नहीं बच्चों ले लेते हैं। ये नहीं बच्चों वाली हमारी जो हरकतें हैं ना वो बच्चों वाली है। Where's the bus? Is there any way we can get on the ferry? Oh, they're not going that side. अच्छा जी बोट तो नहीं हमें मिलेगी तो बस लेनी पड़ेगी। Let's go to bus station. Did he tell you where the bus station is? That way. पैदल ही चलते हैं यार। आपकी बात सही है। अभी थोड़ा सा घूम लेते ना अभी फिर बाद में बारिश शुरू होगी ना। बारिश शुरू होगी फिर then we are bound to the hotel anyway है ना। अभी देखते हैं यहाँ पे ऑब्वियसली लाइक साइट सीइंग ऑब्वियसली करनी है और क्या करना है हमने। क्योंकि एक दफा हम अच्छा जी गाइस आई एम श्योर यू गाइस कैन प्लान इट बेटर बट जब दोस्तों के साथ आओ तो स्पॉन्टेनियस भी हो सकते हैं आप। ज़्यादा प्लानिंग की ज़रूरत भी नहीं है बिकॉज अगर आपके पास दो इतने अच्छे रिस्पॉन्सिबल फ्रेंड्स हों तो वो आपके लिए सब कुछ प्लान करेंगे और आप सिर्फ मज़े से फिल्म करो। या बोट वहाँ से भी गुजरती होगी यार। व्हाट आई एम ट्राइंग टू से लेट्स डू सम आउटडोर एक्टिविटी बिकॉज बोट राइड वो रूफ्ड होगी ना तो वो तो हम बारिश में भी कर सकते हैं ना। लेट्स जस्ट वॉक guys. One thing I really want to do is hire bikes or scooties or something. मेरे ख्याल से वो उधर होगी जो कौन सा एरिया वो Bellagio. वहाँ पे चलते हैं ना। But I think we should go there. how do we get there? पहले होटल एंड देन ब्लाजो चलते हैं। ये ना हमारा स्पा वाला सिस्टम हो जाए जो मेन है वो फिर मिस हो जाए। ब्लाजो चलते हैं ना। Let's go there. Yeah, but how do we get there? Yeah, we. या बोट है या फिर बस है ना। वो ऊपर है वहाँ पे ट्रेन जा रही है देखो ये देखो ट्रेन। ओके एंड ऊपर से जाके क्या होगा? ये देखो ट्रेन ऊपर जा रही है वो ऊपर जाके फिर चलो ओके ये क्या है दिखाएं। अच्छा जी हमने डिसाइड किया पता नहीं अभी हमने डिसाइड किया लेकिन ट्रेन वालों का नहीं पता। उन्होंने कहना फुली बुक। आगे पता नहीं हाँ वो हमें लेके जाते हैं नहीं। हमने ये डिसाइड कर लिया कि अभी वो पहाड़ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਣਾ ਇੱਥੇ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਤੋਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਲੇਕ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। जब वो कैमरा निकालेगा ना इसका मतलब अच्छा we follow him not the view। जुनेद भाई की ना बड़ी फोटोजेनिक आई है। उनको जहाँ पे अच्छी मिलती है ना सीनरी वो हमसे पहले कैमरा निकाल लेते हैं तो हम उनको फॉलो करते हैं। हम बाद में अपना कैमरा यहाँ पे निकालते वो कैमरा निकाले हमें पता चल जाता है यहाँ पे अच्छा व्यू आ गया। यार ये यहाँ पे अच्छा लग रहा है लुक। वही तू रहने दे जिन्हें कैमरा नहीं ना भी होगा तू रहने दे। नो इट लुक्स रियली नाइस एंड क्लीन। नहीं अच्छा लग रहा यार रोटी खा लिए है। यार कसम से थोड़ा बहुत खा लेते हैं ना। कोई लाइक स्ट्रीट फूड सा ले लेते हैं लाइक क्विक सा। आइसक्रीम ले लेते हैं यार आइसक्रीम लेनी है आइसक्रीम ले लेते हैं। Please. Can we try a bigger spoon? I'm only joking. big spoon Yeah. yeah Yeah. try this one
इसने सारा कुछ ट्राई कर लेना, लेना कुछ नहीं। Too sweet. What's this? Coco. This cocoa. Yeah, little bit, please. One cocoa, one pistachio, please. I'm gonna have pistachios and chocolate. Which chocolate is nice? Cocoa and You have pistachio. you have coffee. No, coffee taste like. That's a big scoop. Okay. Gracias. Thank you. No, you're from where? Where are you from? We're from Pakistan. Ah, No, he's lying. Zimbabwe. Zimbabwe. okay. Pakistan is a good country. Gracias. Lots of culture. Okay, which chocolate do you have? What's that? Coffee. This is Yeah. coffee. Can I try? Wait, maybe I will take ice cream too. Can I try Bueno, please? Pistachio and Bueno, please. Go on. Mediamo. Pistachio and Kinder Bueno. Thank you. Journalism. A journalist. No, YouTube. YouTube. Yeah. Thank you. Ciao. वो कहता तू जर्नलिस्ट है, कहता तू जर्नलिस्ट है। Guys, let's stand there. What's the name of the channel? Eh? The name of the channel. Oh yeah. Just to see it. Just, Yeah. Just as a memory. I'll just write. I'll follow you on YouTube. Okay, it's called Real Ali Tea. Real? Real? Yes. This. Your ice cream is really nice. Oh, you have no internet. No. But that, I'll have it after. Okay. Yes. Thank you. Nice ice cream. Thank you. Is it nice? I don't know. You tell me. You try. Very nice. Yeah. Like it. Perfect. Thank you guys. Perfect. Thank you. Ciao. No. Zimbabwe. Lovely. have a safe trip then. Thank you. Check this. Your ice cream is going to be here. Okay. Acha. Well, can you advise us something like what to explore here, what to do in Como? There's not much to do, but I was saying to your friend, if you go up, you can see the lighthouse. There is a good view of the lake, and you will see Old Como. And then if you go towards the center, there is the Duomo. I don't know if you've seen Oh, yeah. that one. Okay, no, not yet, You not can see yet. from here the top of the cathedral. You see the green one. Yeah. Top of cathedral. The city center is really historical. Okay, what's your name? Simone. Simone. Nice meeting you. Nice to meet you. Thank you very much. Have a safe trip. Thank you. Ciao. Don't film it, bro. No, take it off. Okay. Pick it up. Secret business here. I'm not gonna film you. Okay. Let's get it. But how do we get priority, not get in the queue? अच्छा जी, स्टोरी ये है कि हमने हिल के ऊपर जाना है, उसके लिए ट्रेन चाहती है। तो काफ़ी लंबी क्यू थी, हाफ एन आवर का वेट था। हमें एक बंदा मिल गया, वो कहता है ब्लैक में टिकटें 3-4 यूरो ज़्यादा थी ना। बताया थोड़ी कौन है वो। हाँ, 3-4 यूरो ज़्यादा थे, तो हमने ले लिया। नाम नहीं पता क्या नाम था? मोहम्मद जुनेद। हमने ले ली। सो वी सेव सम टाइम, तो ज़्यादा टाइम है नहीं हमारे पास। वैसे ही ट्रेन लेते हैं, ऊपर जाते हैं हिल के, वहाँ से आपको व्यू दिखाते हैं। हाँ जी, टॉप पे आ गए थे हम। यहाँ पे पिक्चर्स वगैरह लिए, मैं शॉर्ट्स थोड़े से लगा दूँगा अंदर। इंजॉय किया, लेकिन अभी बारिश होने लगी है, सो वी
we'll get a move on. But it's definitely a good experience. You must come and get a train up the hill. अच्छा view है यहाँ पे. अगर obviously sunny हो, then you'll enjoy it much more. There are restaurants. I'm sure there are like these are hotels. Obviously, we need to be checking in because we have all this luggage. इधर देखो दोनों तंग आए हो दोनों. अच्छा जनाब. These guys are like, what are you doing? So we need to get a move on because it's raining before we get any more wet. So let's go downstairs. Okay, guys, what's the plan? Then we just get the shutter back. Yeah? Oh, yeah, खाना यहाँ से खाना या नीचे ज़्यादा अच्छी जगह थी. भाई जोर लगाना पड़ता है. तू वीडियो बना रहा है? पहले पता था मैं प्रिटेंड करता नहीं लग रहा तो. छतरियां को ला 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 बारिश की चंद बूंदे ला ला ला. कोमों को भिगोए जाए. जुनेद भाई बाहर निकल गए. इन पागलों से मेरा ताल्लुक नहीं है. Italiano 15. हाँ जी गाइस, यार यहाँ पे बारिश शुरू होगी. हमने अभी अल्लाह अल्लाह करके ये मिली है अम्ब्रेलास हमने दिए. हमें साथ लेके आनी चाहिए थी. अभी हम वेट कर रहे हैं नीचे जाने का. 15 यूरोज ईच की मिली है यार. इट्स क्वाइट एक्सपेंसिव. लेकिन अब लेनी है. आई थिंक इट्स गोना रेन टुमारो एज वेल, सो वी माइट एज वेल. बिकॉज अभी हम अम्ब्रेलास ना हो, अपना ट्रिप तो ना खराब करें. गैस 15 यूरो की मिली. अब रेट और ना होगा. हम इसको यूज़ करेंगे. नीचे जाके आप खाना शाना खाते हैं, फिर बाद में चेक इन करते हैं. बड़ी बात है. तूने इतना टाइम गुजार कैसे लिया खाने के बाद? सुबह का ब्रेकफास्ट किया हुआ यार. बाद में वो अच्छा जी सनी हो तो व्यू अच्छा होगा. लेकिन राइट नाउ वी आर इन क्लाउड्स. माशाल्लाह, दैट्स अ नाइस व्यू. शुक्र है आप अपनी शक्ल से सुना. It is raining but still nice. अभी मैं बिलार में हूँ, मैं स्विट्जरलैंड में हूँ. दिखाना भी शक्ल ही है. जो रूम में बैठ के कर लिया कर. तू पता क्या कर, तू ले ले प्रोजेक्टर, उसके पीछे बैकग्राउंड पे ना डिफरेंट वो चला दिया कर. हर रोज एक नया ब्लॉग बना करो. नया ब्लॉग बनाया कर. नया ब्लॉग बनाया करो. अच्छा ये गाइस मुझे आइडियाज़ दे रहे हैं कि इस तरह तू ब्लॉग बनाया कर, ज़्यादा प्रोडक्टिव हो सकता है. सोमाली खाना है? सोमाली नहीं, जिम्बाब्वे का, केनिया का, युगांडा का नहीं है. फिर नहीं खाना है. उन्हें कह रहे तू इतने लैंड की आया था. ओके, या लेट्स गो. चलो कहीं और चलते. कैसा गंदी स्मेल आ रही है. हम डिसाइड नहीं कर पा रहे कि खाना कहाँ से खाना है. हमारे नखरे बहुत हैं. एक मिनट आराम से. Why would you go Turkish restaurant? You have just a vegetarian pizza. You have it. We can have like chicken. उसी कह रहा हूँ वहाँ से. हाँ तो तू कह रहा था ना कि वो खाना है. ये है तो यही तो मैं कह रहा हूँ. अगर तक भी हम कहीं हम चिकन पिज़्ज़ा ले लेंगे. तू ना कहीं वो. मैं फंसी हूँ, ये दोनों भी फंसी हैं. क्या बोल. जुनेद भाई आपको 2 मिनट ये पुल करना पड़ा है तो आपका मूड बन गया. पुल नहीं करना पड़ा. ये आप लोगों को वो जो आप लोगों को 90%. Bro, we all are fussy. Come on, it's okay. जुनेद भाई को एम्बैरेस कर रहे हैं हम. जुनेद भाई लेक का व्यू लें, मजा लें यहाँ पे. भाई आप आप बताएं यार. हम भाई कुछ कह रहे थे. जो ट्रेन स्टेशन है ना वो यहाँ पे है, ठीक है.
और ये कोमो है। ऑब्वियसली कोमो काफ़ी बड़ी जगह है, लेक काफ़ी बड़ी है, इसके डिफरेंट टाउन हैं। और हमारा जो होटल है वो सबसे दूर है। बलाजियो के करीब है, तकरीबन 1 आवर की बस है यार। तो अभी आसिफ भाई सजेस्ट कर रहे हैं कि क्यों नहीं हमने होटल यहाँ पे बुक कर लिया। और होटल बुक किसने किया है पूछो? जी जी बिल्कुल। और आप लोग डिसाइड क्यों नहीं कर रहे? तो वहीं पे लेना, वहीं पे लेना, वहीं वो पे नहीं नहीं नहीं, हमने रात को डिसाइड कर लिया था, फिर ये कह रहा था नहीं मैं सुबह और भी लेना। ढूंढूंगा। वो जो देख रहा था वो उससे भी आगे देख रहा था। कोमो में तो तू कह रहा था कोमो में ब्लाजियो महंगे हैं। तू कह रहा था नहीं तू कह रहा था ब्लाजियो के पास ही लेना। हाँ। वहाँ पे व्यू अच्छा है, बेस्ट व्यू और लेक का ही है। यार बलाजियो तो हमने घूमना है ना। हाँ तो वही ना, इसलिए उधर लिया था ना। अभी खाना खाने लगे। हमारा ये मिशन है कि हमने या वेस्पा राइड करना है या स्कूटी राइड करनी है, और बलाजियो इनका एक टाउन है, वो बलाजियो विजिट करना है। जुनेद भाई मूड ऑन कर लें, मूड ऑन कर लें आप। मैं मूड ऑन है। कुछ और ऑन कर ले। मुजरा शो मी यार। एक तो वेदर इतना अच्छा नहीं है, एंड वी शुड हैव कम हियर फॉर 2 days इंस्टेड ऑफ 1। अच्छा जी, खाना आ गया, सानू और कोई काम नहीं है, ਅਸੀਂ बस फिल्मा बना के वापस चल जाने। ये किधर लेके जा रहे हो यार? किधर लेके जा रहे हो? आसिफ तुमने कपड़े चेंज कर लिए? अच्छा जी, ठंड हो गई है, लग रही है, तो अभी हमने खाना खाया है, अभी होटल जाते हैं, चेक इन करते हैं। मैं भी जाके चेंज करूँगा कुछ शॉर्ट्स में नहीं। कैंपर प्यारे है। हाँ जी, उन नज़र आ रही है सही। अच्छा, हम वॉक कर रहे हैं बस की तरफ, जो बस हमें लेके जाएगी होटल की तरफ। पहले स्टोरी आपने सुन ली है कि हमने होटल, काफ़ी बड़ी लेक है यार, तो होटल आगे करके बुक किया कहीं पे, कोम्बो में करना चाहिए था, लेकिन आए नहीं हुए। अभी बस लेते हैं, बस लेके इट्स लाइक एन आवर फ्रॉम हियर टू द होटल। वहाँ पे जाके चेक इन करते हैं। वी कैन हैव अ नाइट ऑफ फन इंशाल्लाह। नज़ारे आ रहे हैं ब्यूटीफुल, सामने से प्यारा लग रहा है ना, ऐसा लग रहा है जैसे इस्लामाबाद है। रोको रोको इस पास, ये सीढ़ियाँ चढ़ना आसान नहीं। वो देखो, खींच दे व्यू देखो यार, माशाल्लाह कैसा। अच्छा, ये एडवेंचर्स का अपना ही मजा होता है यार। व्यू देखो यार, Si può andare, però costa 100 euro. Ci 100 euro e ci vuole 1 hour. 100 euro. Oh god, too much. थैंक यू ग्रासियस। अच्छा ऑडियंस, जब आप ओ भाई, जब आपको टैक्सी वाला 100 यूरो को है ना, उसका जवाब पता क्या होता है? नो थैंक यू, जाओ। जाओ फिर आप बस का वेट करते। यार हमने बहुत पैसे खर्चे हैं, उधर टैक्सी यूज़ की ना मिलान में सारी, लेकिन ऑब्वियसली दिस इज एन एडवेंचर, वी कांट जस्ट हायर अ टैक्सी। हम उधर ऊपर गए थे, बता दो ना अपने नाज़रीन को। हाँ नाज़रीन आप देखिए प्लीज, नाज़रीन, अगर कवर नहीं कर रहे आप नाज़रीन क्या मत थल्ले करो, नाज़रीन मिडिल से करो, दरमियान पे नाज़रीन नाज़रीन जी नाज़रीन। तो फिर बताएं कैसा लगा आपको यहाँ तक ब्लॉग। इसका पार्ट 2 बनाना पड़ गया यार, कुछ देखें ब्लॉग बहुत लंबा हो गया है, और इतना ही दोबारा अभी वापस पड़ा है क्योंकि हमने रात सोनी कोई नहीं है।
अब इसको यहाँ पे रैप अप करते हैं। इसका पार्ट 2 बनाना पड़ेगा, वो इंशाल्लाह कल अपलोड होगा। तो अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट फॉर द व्लॉग एंड शो सम लव एंड आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।